पोल्यूशन मुक्त एरिया है। पोल्यूशन मुक्त एरिया है। हाँ। अच्छा, एक चीज़ और मैं कहूँगा, अभी बहुत सारे लोगों को मैंने देखा यहाँ पे कि जैसे कि कोरोना काल चल रहा है, कोरोना की सेकेंड स्टेज चल रही है और काफ़ी मतलब कि उससे डरने की ज़रूरत है, लेकिन बहुत सारे जैसे आप लोगों ने तो मास्क लगा रखे, बहुत सारे लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं, तो क्या इससे कोरोना का कोई डर नहीं है? गलत वो है, गलत है ना। गलत है। तो मुझे लगता है इसका संदेश शायद इन लोगों पे नहीं गया है कि ये लोग घूम रहे हैं इस हिसाब से। छोटे संदेश तो सबका ही है, और जो नहीं फॉलो करना चाह रहे कर रहे नहीं तो उसकी चीज़ अलग है। चलिए, फॉलो करना चाहिए, कोई चीज़ है तो सेफ्टी अपने की है, बच्चों की सबकी सेफ्टी रखनी चाहिए। चलिए। लोग नहीं रख रहे हैं सेफ्टी। देखिए, जैसे कि अभी बता रहे थे कि कुछ लोग यहाँ पे बिना मास्क के भी घूम रहे हैं, कुछ लोग मास्क लगाए घूम रहे हैं, लेकिन अपनी सेफ्टी खुद को ज़रूरत है और सरकार ने जो अहम लगा रखा, कोरोना से डरने की ज़रूरत हर किसी को है, क्योंकि कोरोना सेकंड स्टेज में है और शायद फर्स्ट स्टेज से कोरोना का जो बढ़ने की प्रक्रिया है बहुत तेज़ है। तो इस चीज़ को इनको सोचना चाहिए और कहीं ना कहीं इन लोगों को आपस में मिलना चाहिए और मिल करके समझना चाहिए। सर, एक मिनट आएंगे ज़रा। जैसे कि आप लोग घूम रहे हैं और इस समय कोरोना का एक स्थिति चल रहा है, काफ़ी लोगों को मैं देख रहा हूँ बिना मास्क के हैं, तो क्या कोरोना मास्क लगाने की ज़रूरत है या नहीं है? जरूरत है सर। ज़रूरत है। तो मुझे लगता है कि ये पहल हम लोगों को ही करनी चाहिए। जी। ठीक है, आप क्यों पीछे जा रहे हो? आ जाओ, डरने की जरूरत नहीं है। अच्छा, ये पार्क जो है बहुत अच्छा लग रहा है, तो क्या लगता है आप लोग जब घूम रहे हैं तो शुद्ध वातावरण है यहाँ पे? हाँ है, तो ये कहा जा सकता है कि एक हरियाली है तो शुद्ध वातावरण तो होगा ही। जी। मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जिस तरह से इस सरकार ने इसका प्रायोजन किया, तो इससे क्या लगता है कि सरकार ने अच्छा किया या गलत किया? अच्छा ही किया है भाई, जब हरियाली है, एक घूमने के लिए, बैठने के लिए, अपना शरीर के लिए अच्छी चीज़ है अपना। अगर यूजुअल हो तो मतलब चलिए। करे तो हाँ, नहीं, बिल्कुल अच्छा लगा कि लोगों की वो प्रतिक्रियाएं भी कोरोना की सरकार के प्रति अच्छा है। नहीं है कोरोना की वजह से हो, वैसे भी अपना ज़रूरी है मास्क, कपड़ा वगैरह जो भी है मुंह पे, अगर आप बाहर निकल रहे हो तो सही है, क्योंकि ये जो बीमारियाँ स्टार्ट होती हैं धूल मिट्टी वगैरह प्रदूषण से ही होती हैं। सर, मुझे लगता है कि लोग न्यूज़ देखते होंगे और न्यूज़ में ये दिखाया जा रहा है आजकल कि सेकंड स्टेज, मतलब फर्स्ट स्टेज से सेकंड स्टेज ज़्यादा ही मतलब डरावनी है और इसमें टिपिकल है, लोगों को इसको मास्क लगाने की ज़रूरत है और लेनी भी चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ कि आगे से आप लोग भी सब जो भी मिले उनको बताइए कि ज़रूरी है ये। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि कम से कम आप लोगों से पता लगा। नहीं, आप पे है, आपने फिर भी नहीं लगाया, लगाना चाहिए बाबू, क्योंकि ये हर किसी के लिए है। भी आएंगे एक मिनट ज़रा। आपका शुभ नाम सर? हाँ, विवेक कुमार आदर्श। विवेक कुमार आदर्श जी। देखिए, आपका नाम बड़ा अच्छा है, आदर्श, थैंक यू सर। और मुझे लगता है कि आदर्श दूसरों के लिए ही बने, लेकिन आपने ही मास्क नहीं लगा रखा आदर्श जी, ऐसा क्यों? नहीं, मास्क तो दरअसल है मेरे पास, वो लगा भी रखा था अभी, तो थोड़ा अभी उतारा है मास्क, वरना है मेरे पास। मुझे लगता है कि कोरोना नहीं, एक नहीं, बिल्कुल आपकी बात सही है। कोरोना एक ऐसे स्टेज पे है, और sorry देखिए आप उसके पे लिए। है, कोई नहीं, बहुत अच्छा है कि आदर्श जी ने नहीं, पहल की, sorry, और बिल्कुल। आदर्श जी से मैं ये कहूँगा कि ये उद्देश्य आप सबको नहीं, पहुँचाइए। बिल्कुल, सही। अच्छा आदर्श जी, एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जिस हिसाब से ये पार्क है आप लोगों के एरिया में, बहुत जा जाइए अभी, इस एरिया में है, तो कैसा लगता है इसको, मतलब जीडीए द्वारा या नगर निगम द्वारा जो बनाया गया है, कैसा है ये? नहीं, ये देखिए, जो आम व्यक्ति हैं, आम जनमानस है, उनके लिए कहीं ना कहीं बहुत हेल्पफुल है और पर्यावरण के लिए भी ये सही है, होना चाहिए मेरे हिसाब से, और कहीं ना कहीं इसका जो है हम लोगों को संरक्षण भी करना चाहिए। मतलब इसकी हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसकी रक्षा स्वयं करें, जिस हिसाब से साफ़ सुथरा दिख रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ का माहौल। तो क्या आप सुबह शाम घूमने आते हैं या केवल वन टाइम? नहीं, सुबह के टाइम में आता हूँ अमूमन, लेकिन आज शाम के समय भी कभी कभी आ जाते हैं, वैसे सुबह के टाइम अमूमन आते हैं डेली। चलिए, जिस तरह से एक चीज़ देखा जाए कि सरकार ने बड़ी अच्छी पहल की है, तो क्या आपको लगता है कि सरकार ने जिस तरह से ये कदम उठा रही है, गाजियाबाद में जो सरकार है इस समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, आपके मेयर से लेकर के विधायक और सांसद तीनों लोग भारतीय जनता पार्टी से आते हैं, तो क्या एक अच्छी पहल इन्होंने साबित की है इन चीज़ों के लिए? नहीं, देखिए, सरकार का काम होता है जनता के हित के लिए कार्य करना। कोई भी गवर्नमेंट अगर जनता के हित के लिए कार्य करते हैं तो ठीक है, अच्छा है, वो जो है उनका कर्तव्य होता है सर, क्योंकि हम लोग सरकार को चुनते हैं तो अच्छे के लिए चुनते हैं। अच्छा करते हैं तो सरकार अच्छा है, बढ़िया है, और नहीं करते हैं तो उसको जो है खामियाजा भुगतना पड़ता है। अच्छा, एक चीज़ और बताइए मुझे, काफ़ी जॉब करते हैं या नौकरी, नहीं, मतलब मैं अभी पढ़ ही रहा हूँ सर। कौन सी क्लास में सर? मैं एमए पॉलिटिकल। एमए पॉलिटिकल से आप हैं, और पॉलिटिकल ही इशू है कि अभी आपने देखा कि एक हमला हुआ है जवानों के ऊपर, तो उसके प्रति मतलब राजनीतिक क्या दृष्टि देखा जाए? नहीं, देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि अक्सर ऐसा होता है कि चुनाव के आसपास अमूमन हमले होते हैं, तो उससे राजनीति को जोड़ के देखा जा सकता है कि कहीं ना कहीं हमारा जो, ऐसा नहीं है कि कमज़ोर है हम लोग किसी चीज़ में कमज़ोर नहीं है। विश्व लोग जो मतलब विश्व में लोग हमारी जो है हिर्स करते हैं एक तरीके से कि भाई भारत क्या क्या, भारत की पॉलिसी है, नीतियाँ हैं, ठीक है, लेकिन कुछ लोग अगर उसमें हस्तक्षेप करते हैं
अगर पॉलिटिकल भी चीज़ सेना में हस्तक्षेप करते हैं तो ठीक नहीं है। और सबसे बड़ी बात है हमला रुकना चाहिए, इसकी तो मैं मतलब बहुत ज़्यादा निंदा करते हैं। हम लोगों ने कल भी एक शोक जताया था, कैंडल किया था अपने हॉस्टल में, क्योंकि ये बहुत गलत चीज़ें हैं होना नहीं चाहिए। एक्चुअल पॉलिटिकल विषय से आप हैं और पॉलिटिकल से ही कुछ सवाल, क्योंकि एक्चुअल राजनीतिक जो है इंडिया की एक पहल हो गई है और मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ी सोच समझी, मतलब कि समझना भी चाहिए लोगों को पॉलिटिक्स के बारे में। तो अभी जो सरकार चल रही है, जिस तरह से आपने देखा कोरोना काल में काफ़ी दुर्गति रही लोगों के प्रति और लोग मतलब कि रोडों पर चलने को मजबूर हुए, लोग पैदल अपने घरों तक जाए, तो क्या इस कोरोना काल में सरकार फेलियर रही क्या? देखिए, सरकार ने जो कदम उठाए हैं वो मुझे नहीं लगता कि उतने उपयुक्त हैं जितने होने चाहिए। क्योंकि कोरोना की अगर बात करें हम लोग, तो कोरोना अमूमन देखने को मिलता है जहाँ पे चुनाव नहीं होता। चुनाव कहीं है तो वो हमारे प्रधानमंत्री जी रैलियां करते हैं। ये तो ये लोग कह रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये हम लोग पॉलिटिकल इशू में जा रहे हैं कि कोरोना को हम सरकार के खिलाफ बताएं या कोरोना एक महामारी है जिससे पूरा विश्व लड़ रहा है, हमें भी लड़ने की ज़रूरत है। लेकिन हम ये कहें कि इससे सरकार फेलियर रही तो ये अच्छा नहीं होगा। इस पर हमें कहीं ना कहीं एक बूझ लेनी चाहिए कि कोरोना की सेकेंड स्टेज चल रही है जो कि पहले स्टेज से ज़्यादा भयानक है। तो इस पर हमें लोगों को मास्क लगाना और जो आजकल 2 गज दूरी, ये प्रधानमंत्री जी का एक बहुत बड़ा वो रहा है, तो इस पर हमें पालन करना चाहिए। नहीं सर, प्रधानमंत्री जी बोलते हैं कि 2 गज दूरी और मास्क है ज़रूरी, ठीक है साहब, लेकिन वो चीज़ें धरातल पर देखने को नहीं नज़र आती। अब जैसे मैंने भी ये बात कही आपको कि अगर हमारी रैलियाँ होती है, मैं एक ही पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी पार्टी हो, रैलियाँ होती हैं धमाधम, वहाँ पे लोग मतलब पूरे जो कोविड के नियम पालन है उनकी धज्जियाँ उड़ाई जाती है। आम लोगों को कहा जाता है जहाँ चुनाव नहीं होता कि भाई वहाँ कोविड का संक्रमण फैला हुआ है, उससे बचाव करो। अब तो लोग कहाँ तक बचाव करेंगे? कहीं ना कहीं राजनीतिक लोगों को भी आगे बढ़ चढ़ के उसमें हिस्सा लेना होगा, उसको भगाने के लिए। एक चीज़ और, आजकल प्रधानमंत्री जी जो हमारे हैं नरेंद्र मोदी जी, आजकल मन की बात बहुत कर रहे हैं। तो क्या कभी लगा कि स्टूडेंटों की मन की बात सुनी उन्होंने? नए स्टूडेंटों की अगर वो मन की बात करते तो जो युवा रोजगार हैं वो रोड पे नहीं आते, शायद मेरा मानना है। क्योंकि इतनी तादाद में अभी भी पीछे तादाद में रोड पे आए स्टूडेंट लोग, छात्र और कोचिंग करने वाले भिन्न भिन्न संस्थानों से लोग रोड पे। एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्योंकि आप पॉलिटिकल से हैं, तो हमारे देश में जो बेरोजगारी की समस्याएं बढ़ रही हैं उसका मतलब सरकार का वो कोई है या हम खुद ही उसके जिम्मेदार हैं? नहीं, जनता भी जिम्मेदारी का एक पहलू है, लेकिन कहीं ना कहीं उसको दूर करने के लिए कहीं ना कहीं सरकार को एक निष्पक्ष रूप से जो है पहल करनी पड़ेगी, तभी हम लोग बेरोजगारी से दूर हट पाएंगे। और जो राजनीति देश में चलती है वो कोई भी पार्टी हो, सांप्रदायिकता की राजनीति और जातिगत राजनीति, उससे ऊपर उठ के हमें धर्म जाति को छोड़ करके एक नागरिक होने के नाते काम करना पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी तो कह रही सबका साथ सबका विकास, तो अभी कैसे नहीं? लेकिन होता नहीं ना सबका साथ सबका विकास साहब। देखिए, प्रधानमंत्री जी तो बड़े दूर दूर से कह रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास, आप कैसे कह सकते हैं कि हम जातिगत राजनीति करते हैं? अच्छा, आप एक बात बताइए, प्रधानमंत्री जी ने जो बात कही है क्या वो सत्य होती है क्या? प्रधानमंत्री जी ने ये भी कहा था कि 15 लाख रुपए खाते में आएंगे आपके। आए उन्होंने कहा वो जुमला था। देखिए नहीं, ये इसका खंडन कर चुके हैं वो। उन्होंने कहा कि चुनाव जीतने के लिए, सुनिए सर, शायद पॉलिटिकल से मैं बता दूं उसको, उन्होंने कहा चुनाव जीतने के लिए जो हथकंडा अपनाया जाता है, और देख रहे बंगाल में भी वही हो रहा है, ठीक है ना, बिहार में